ऐ महबूब, जिसका इश्क खुशी के आसमान पर उड़ान भरने वालों को बाजू और पर दे देती है और इन्हें बुलंद और ऊंचा कर देती है। तेरे इश्क की जंजीरों से, तेरे इश्क की जंजीरों से रूहानी शख्स को तरह तरह की खुशियाँ आती हैं और वो मदहोश हो जाता है। मुझे कुछ भी दुरुस्त करना पसंद नहीं है। वो अल्फाज ज़हूर से खाली हैं। तेरी शक्लें और सूरतें हर लम्हे उन आँखों से नज़र आती हैं जो छुपी हुई चीज़ों को देखती है। तेरी वजह से दिल उल्टे हैं, ज़मीन खून का समंदर बन चुका है। मैं तुझे चांद नहीं कह सकता ऐ महबूब, जो चांद के ऊपर वक्त के ऊपर रहा है। तेरे गम से पहाड़ फट जाते हैं और वो गम शोलों से भड़कता हुआ नीचे गिर जाता है। ये तमाम नेमतें, ये तमाम खूबसूरतियाँ इसलिए परवान चढ़ी हैं कि उन्होंने तेरे फजलो करम से खून का एक कतरा हासिल किया है। ऐ तमाम अजीम इंसानों की हिमायत और हौसला हमें उनमें शुमार कर। जैसा कि तू जानता है, तूने खाक से ऐसा अजीम इंसान पैदा किया है कि तमाम फरिश्ते हसद करते हैं, रश्क करते हैं। रूह तेरी दौलत के मुकाबले बेनियाज है। तमाम मालो दौलत पैरों तले ज़मीन पर गिर जाते हैं। इंसान आसमान की बुलंदी पर पहुंच जाता है अगर तू इसकी बाजू और पर बन जाए। वो शख्स अपने चेहरे पर खूबसूरती के निशान रखता है और दिन ब दिन खूबसूरत होता जाता है। बस गुमान कर कि मैं एक कांटा हूँ बुरा वाला, लेकिन कांटा और गुलाब एक साथ चलते हैं। सुनार जब सोना तोलता है तो गेहूं को वजन के तौर पर तराजू के दूसरी तरफ रखता है। अमाल ख्यालात के साथ चलते हैं, सामान जमीन से आता है। ये सूरत हाल अल्फाज में जाहिर होती हैं। अल्फाज हालात की अलामत होते हैं। कायनात का आगाज एक उलझन है, हंगामा है। अंजाम एक हलचल और जलजला है। अंजाम एक हलचल और जलजला है। इश्क और शुक्रगुजारी शिकायतों की तरह हैं। झटके और हलचल के साथ सुकून और राहत एक दूसरे के साथ चलते हैं। फजर सूरज का फरमान है। खुदा का इश्क सुल्तान के खत का मोहर है और एक होने का वक्त आ गया है। मोहब्बत की तर्जुमानी और तफसीर इस तरह की जाती है। इश्क की तर्जुमानी और तफसीर इस तरह की जाती है। एक को देखो जो कायनात का मेहरबान है। देखो वो कैसे बुलंद करता है, गरीबों को दर्जा देता है। आचंदान चांद की तरह रोशन है। ओढ़ने वाले कंबलों से गुलाब की खुशबू आती है। मोहब्बत ही सारी चीज है, मोहब्बत ही सारी चीज है। हम सिर्फ टुकड़े हैं, इश्क बेइंतहा समंदर है। इश्क ही सारी चीज है, हम सिर्फ टुकड़े हैं। इश्क बेइंतहा समंदर है, हम इसका एक कतरा है। वो सैकड़ों सबूत पेश करता है। हम उनके जरिए ही अपना रास्ता तलाश कर सकते हैं। आसमान सिर्फ इश्क से बदलता है। इश्क के बगैर सितारे भी ग्रहण होकर बुझ जाते हैं। इश्क के साथ झुकी पीठ वाली दाल अलिफ बन जाती है। एक बार जब अलिफ इश्क खो देती है तो वो दाल में बदल जाती है, तो वो दाल में तब्दील हो जाती है। लफ्ज़ जिंदगी का चश्मा है क्योंकि इसकी शुरुआत चीज़ों की हकीकी इल्म के इश्क से होती है। इश्क को अपने रूह से दूर ना रख, इश्क को अपने रूह से दूर ना रख, ताकि तेरे अच्छे अमाल फलते रहें और बढ़ते रहें। लफ्ज़ थोड़े ही क्यों ना हो काफ़ी है उसके लिए जो इसका मतलब समझता है, लेकिन जो सिर्फ सूरतें देखता है उसके लिए ये कभी काफ़ी नहीं होता। उसके नज़दीक अल्फाज कमज़ोर और बुरे हैं, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। क्या ये बेहतर नहीं होगा अगर बहुत सारे अशार कहे गए हों नाजों से हासिल करदा लज्जत के साथ? क्या ये बेहतर नहीं होता अगर समंदर मोतियों से भरा होता? ऊँट आहिस्ता आहिस्ता आगे चलता रह सकता है, आशारों से मिले हुए लज्जत के साथ।